वाह, चलो दोस्तों देखते हैं हमारे पास कौन सी खिलौनों को ढूंढते हैं। शाबाश। ओह, ये क्या है? वाह, यस, ये लायन है। वाह, ब्यूटीफुल, अमेजिंग। यस, आगे चलते हैं। ओह, ब्यूटीफुल स्कूल वैन। यस। ओह, ये हम कलेक्ट कर लेते हैं। यस, इधर ये एक ग्रीन कार है दोस्तों। ओह, ये देखो, नीड फॉर स्पीड वाली ग्रीन कार। यस, इसको हम कलेक्ट करते हैं। वाह, आगे चल के देखते हैं क्या मिलता है। ओह यस, रेड कलर की खूबसूरत सी कार। वाह, ब्यूटीफुल, अमेजिंग। यस। यस, इसको हम कलेक्ट करते हैं अपने बास्केट में। यस। ओह, ये क्या है जी? ओह, यस, ज़ेब्रा। यस। यस, आगे चलते हैं जी। ओह, ये क्या है? नो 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 नो। यस, हॉर्स। यस, फॉरेस्ट हॉर्स। यस, इसको इधर डालते हैं। यस, आगे चलते हैं दोस्तों। ओह, ये क्या है? एलिफेंट। यस, ब्यूटीफुल एलिफेंट। ओह, यस। अमेजिंग। ओह, यस, कितने खिलौने इकट्ठे हो गए दोस्तों। वाह, आगे देखते हैं हमें कोई चीज़ मिलती है। यस। ओह, एक और। वाह, स्कूल वैन। यस, ये इधर आ गई जी। ओह, ये क्या है? ये रेल का खूबसूरत इंजन है दोस्तों। वाह, इसको हम उठा के इधर डालते हैं। यस, नेक्स्ट चलते हैं जी, आगे क्या आएगा। ओह, ब्यूटीफुल डंपर, ट्रक डंपर। यस, वाह, वेरी कलरफुल। यस, अमेजिंग। हाँ, इसको भी इधर दिखाते हैं। यस, आगे चलते हैं दोस्तों। ओह, फिर दोबारा ट्रेन का एक और हमें डिजाइन का इंजन मिल गया। वाह, यस। हाँ, देखो दोस्तों, इसको भी हम कलेक्ट कर लेते हैं। वाह, आगे चलते हैं। ओह, ब्यूटीफुल हॉर्स। यस। हाँ, इसको कलेक्ट कर लेते हैं। आगे चलते हैं जी। ओह, फिर दोबारा एक ग्रीन कलर की स्कूल वैन आ गई जी। यस, इसको भी हम कलेक्ट कर लेते हैं। यस। ओह, एक ऑरेंज कलर की नो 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 खूबसूरत वैन आ गई जी। यस, ब्यूटीफुल, अमेजिंग। ओह, ट्रैक्टर ट्रॉली, ब्यूटीफुल। यस, इसको भी कलेक्ट कर लेते हैं। यस। ओह, नेक्स्ट देखो, ये कितना खूबसूरत किरण है। यस, नेक्स्ट। ओह, ब्यूटीफुल सा डंपर। यस। ओह, ये हमें मिला है, इसको भी हम कलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों। देखो, हमने कितने खूबसूरत कलरफुल टॉयज कलेक्ट किए दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय।